वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग गाइस। पूजा की तबीयत काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो गई है, इसको सूखी वाली खांसी हो रही है। और कब से हुआ ये तबीयत खराब, कब से हो रही है? 2-3 दिन से। 2-3 दिन से? जुकाम भी लगा है ना। बुखार, कमर दर्द, क्या क्या हो रहा है मतलब? बुखार, खांसी। तो दवाई वहाँ घर में भी खाई थी? तो अभी चलो मैं लेके आता हूँ। क्या क्या दवाई लानी है तुम्हारे लिए? बताओ बताओ, हंसो मत, दवाई बताओ। दवाई बता ना क्या लोन से? बुखार की और खांसी की। ठीक है चलो लेके आते हैं, अभी लाता हूँ दवाई। ठीक है ला रहा हूँ 2 मिनट का वेट करो। सीधे डॉक्टर साहब के वहाँ जाते हैं डॉक्टर साहब जी से कि फटाफट दवाई निकालो, पूजा की तबीयत खराब हो रही है, फटाफट उसको चंक बनाना है। ठीक है, फिर नाश्ता करेगी? रोट खा ली? एक भी मार ली रोट? खा ले ली यार। डॉक्टर साहब जी राम राम। और क्या हाल है? बढ़िया है। और आज तो सुबह सुबह आ गया यार मैं। अब सुबह आ गया। और सुनाओ, सब बढ़िया हो रहे हैं? अरे वो क्या कहते हैं, पूजा की तबीयत खराब हो गई ना, खांसी हो गई, सूखी वाली खांसी। अब वही अब दिक्कत है। अब बुखार की दवाई भी लानी है, बुखार भी थोड़ा वो हो गया। तो सूखी खांसी की दवा बना दो, थोड़ा बना दोगे बढ़िया वाली? अभी तुम एक काम कर दो ना डॉक्टर साहब जी, बुखार की दवा बना दो और खांसी की एक टॉनिक दे दो पीने वाली, सूखी वाली। ये बताओ दवाई कौन कौन सी कब कब खानी है? ये दवाई खानी है 1 2 3 4 सुबह शाम खानी है। सुबह शाम खाना है ये दिन में? उसके बाद 1 ढक्कन इसको पीना है। हाँ, खांसी वाला, और गर्म पानी में। अच्छा, खाना खाने के बाद। खाना खाने के बाद। हाँ, विटामिन की गोली भी रख दी इसमें? विटामिन की गोली भी रख दी इसमें। चलो बढ़िया। ये 2 3 4 मिला के सुबह शाम खाना है। सुबह शाम। और ये इतनी दवाइयाँ खाने के लिए मतलब पहले कितनी रोटी खिलानी पड़ेगी? कम से कम 2 रोटी तो अभी सुबह खाएंगे। 2 रोटी सुबह खाएंगे? हाँ। फिर दिन में कभी खाने की या कोई भी खाने के बाद फिर खाएंगे ये वाला। अच्छा। शाम को खाना खाने के बाद एक खाएंगे। हाँ। और इसको 3 बार पिए 4 बार पिए, जितने मर्जी बार पी सकते हैं। ठीक। तो डॉक्टर साहब जी कितना हो गया, बजट कितना हो गया अभी? बजट तुम्हारा हो गया ये 250 रुपये। 250 रुपये हो गया टोटल? और ये बताओ डिस्काउंट लगा के है? डिस्काउंट लगा के। अभी जो पहाड़ी ए के टॉप चैनल के माध्यम से यहाँ दुकान से अगर दवाई लेने आएगा तो उसको डिस्काउंट मिलेगा? पक्का मिलेगा, क्यों नहीं मिलेगा? पक्का मिलेगा? पक्का। हमारे चैनल के माध्यम से जो आएगा? तुम्हारे चैनल के माध्यम से जो आएगा उसके लिए डिस्काउंट मिलेगा। अगर बंदा यहाँ आके बोले कि मैंने पहाड़ी ए के टॉप के वीडियो में देखा था आपको और हम दवाई लेने के लिए आए हैं, तो पक्का डिस्काउंट? तो दोस्तों एक बार आप लोग ट्राई कर लेना कि डॉक्टर साहब जी डिस्काउंट दे रहे हैं नहीं दे रहे हैं। नहीं देंगे तो हमें कांटेक्ट करना, पक्का देंगे डॉक्टर साहब। और हमें भी डिस्काउंट मिला है अभी? कितना % मिला है, कितना डिस्काउंट मिला होगा अभी? 50 रुपये मैक्सिमम? कितना मिला डिस्काउंट? 250 रुपये की दवाई में 50 रुपये डिस्काउंट देता है? तो कितना मिला? 20%। 20% मिल गया? 20 रुपये मिल गया होगा मतलब तो अभी हम 230 दें? 230। हाँ चलो बढ़िया। डॉक्टर साहब जी बहुत बढ़िया आदमी है, दिलेर आदमी है दोस्तों। काफ़ी टाइम से ये यहाँ पे दुकान कर रहे हैं, 20-22 साल हो गए इनको। क्यों हो गया सर? 22 साल। 22 साल ना। चलो बढ़िया है, अच्छा है, शुभ है। बाकी मिलते हैं आपसे, ठीक है डॉक्टर साहब जी? ओके बाय बाय। मैं दवाई लेके घर पहुँच चुका हूँ। ला मम्मी यो लेगी मैं दवाई, यो खांसी दवाई चु पिला 1 ढक्कन, और ये मशीन बुखार की दवाई और कैल्शियम दवाई। ठीक है, रोट खवाए कौन होची है डॉक्टर साहब जी? 1 रोट ना 2 रोट कम से कम। और ऋतु छागल के नहीं भात दवाई 50 छिन, ये भात दवाई 50 छिन तो खा पड़ो पली यू कैल्शियम गोई छिन। और युवाल गोई जो छिन एक का खान से दिनम खान से युवाल न। चल ये रोटी पूरा मार ले, इस रोटी को 1 रोटी खा ले यार, दवाई तभी खाएगी जब खाना खाएगी, जब पेट में कुछ होगा तभी तो पचाएगी इतने सारे दवाइयों को। बक्का खाने में क्या डरना हो रहा? गोली खाने की उम्र थोड़ा है ये, अभी तो खाना खाने की उम्र है। फिर दवाई खाओगे, उसके बाद तुम्हें जब ठीक हो जाओगे फिर हम घुमाने ले जाएंगे, ठीक है? दोस्तों बहुत ज़्यादा तबीयत खराब हो रखी है अभी। चलो खाना खाओ आराम से। चल मम्मी हिट तुला बड़ा हाल मार रहा तुल्ला। चल चल मम्मी हिट। रियल जूस पी रहे हैं, ये अनार और संतरे वाला है। वाह देखो क्या मजे के दिन हो रहे हैं इनके। वाह वाह वाह, मारो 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 रियल जूस, स्वास्थ्य तुम्हारा भी चंको हो जाएगा थोड़ा। क्यों? हाँ मारो, ले एक सांस में पूरा घेर लो अंदर। अब हेल्थ बनेल तो मर ले।
और नाश्ता करेल क्या? हाँ, ये लाए हैं, बुआरी लाए हैं इनको अपने अपने वहाँ से। वाह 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 वाह। और मम्मी यहाँ पे बर्तन धो रही है दोस्तों। अभी नाश्ता हो गया सुबह का। हैं? काम बर्तन नहीं धोने का है। दी वाले को बुखार होगा तुम्हारा। हाँ। मैं अपने घर के छत में जा रहा हूँ। छत में थोड़ा सा कूड़ा कबाड़ हो रखा है, उसको साफ करता हूँ। ये जो ऊपर पेड़ पौधे आप लोगों को दिख रहे हैं, वो सारे पत्ते वहाँ छत में गिर गए हैं। आइए दिखाते हैं छत का नज़ारा कैसा हो रहा है और छत से कैसा लगता है यहाँ का सीन। में जाने का रास्ता यहाँ से है। देखो कैसे होते हैं पहले पुराने ज़माने के जो मकान होते हैं। ये देखो यहाँ से छत में जाने का रास्ता है और छत देखो कैसी है। वाह, रुको, यहाँ से निकल रहे हैं। ये यहाँ से निकले हम, ये आ गए हम अपने छत में। और यहाँ से नज़ारा, वाह खूबसूरत नज़ारा, काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत। ओ देखो मम्मी, ओ नीचे है वो, बाप रे। और यहाँ पे देखो हमारा छत में ये डिश भी ख़राब हो रखा है, पुराना केबल की तार भी ऐसी पड़ी है। ऐसा हो रहा है। और उधर वाले छत में भी जाना है अभी। तो रिस्क देखो कितना नीचे है, ये देखो ये, लेकिन क्या करें। ओ बाप रे, ये तो हिल रहा गाइस। ओह माय गॉड, ओह माय गॉड, ओह माय गॉड, ओह माय गॉड, ओह माय गॉड। ओह, ये देखो इतना बड़ा रामबास हमारे छत में गिरा है ये। ओह हो। ये जय हो, जय हो, जय जय हो, जय हो, जय हो, जय हो। छत से नज़ारा देखो कितना सुंदर लग रहा है, चारों तरफ हरा भरा। वाह, मज़ा आ गया सीन देखने में तो। और बैकअप में देखो पीछे साइड पूरे पेड़ पौधे हो रहे हैं, सब काटने हो रहे हैं। कुछ टाइम बाद काटेंगे इनको भी धीरे धीरे। तो अभी मैंने पूरा साफ कर दिया दोस्तों, आप लोगों को दिख रहा होगा एकदम चमचमाता हुआ बना दिया है ये पूरा। इस साइड में भी पूरा ये काट दिया है रामबास बम्बास। अब हमने जाना है उस साइड में, वो भी यहाँ से चढ़ के। टीन काफ़ी ज़्यादा गर्म है। साफ सफाई कर दे तो यार लगन से जैसे चलती ट्रेन में बहरे नीली, खिड़की में बचे नीली बाहर है ना। ठीक है, चल ठीक है, मिलनू भो से। देखो कितना सारा कूड़ा निकला है, ये एक पर्यात पूरा भर के। ला मम्मी कत्ती से बली वहाँ पकड़, बली वहाँ पकड़, पकड़ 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 ले जा। खिड़की में 6 बज गए हैं। मम्मी ने भैंसों को यहाँ पे धुआं भी लगा दिया। देखो कैसा लग रहा है, बढ़िया एकदम फर्स्ट क्लास। पूजा वो वहाँ पे बैठी है, बुखार आया है। मक्के देखो, मक्के हो रहे हैं ये, यहाँ पर भी हो रहे हैं ये देखो, काफ़ी बढ़िया लग रहा है वैसे खेत में भी। अभी हम रात का खाना खा रहे हैं। पूजा भी एक रोटी खा रही है और हम भी खा लेते हैं। चलिए दिखाते हैं आपको रात का खाना क्या है आज। तो दही है, लौकी की सब्जी है, रोटियां हैं और ये घी है और यहाँ पे दूध भी है। ये देखिए खाना खा लिया है और आज के ब्लॉग को एंड भी करते हैं। और बाजू हमारे देखो क्या खा रहे हो अभी, ये मक्का, ये है मक्का, ये है दूध का जग। दूध का जग दोस्तों, देखो एक जग पूरा दूध पीते हैं। दारू मदिरा बिल्कुल नहीं पीते हैं, बिल्कुल नहीं पीते हो? नहीं। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, अति सुबह। तो चलिए दोस्तों आज के ब्लॉग को यहीं पे एंड करते हैं। आई होप कि आप सभी लोगों को ये वीडियो देखकर मज़ा आया होगा। मज़ा आया है तो इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए अंदाज में। तब तक के लिए राम राम, जय हिंद।